नमस्कार हनुमान चालिसा आप सभी जानते हो हनुमान चालिसा के बारे हनुमान चालिसा हनुमान जी के गुणों का बखान करती है हनुमान चालिसा बोलने से इंसान के अंदर एक सक्ति पेदा होती है इंसान को confidence बढ़ता है, व्यक्ति को जीवन में संकट से मुक्ति मिलती है, अगर पूरी हनुमान चालिसा आप नहीं बोल पाओ, कोई बात नहीं, हनुमान चालिसा की सिर्फ ये पांच लाइने बोल लेना, आप सिर्फ पांच लाइने, ये पांच चोपा ये बोल लेंगे ना तो आपके जीवन में बल, बुद्धी और रोगों से मुक्ति और संकट से लड़ने की आपको सकती आएगी, पूरे हनुमान चालिसा की ये पांच लाइने बोल चमतकरिक हैं, और ये पांच लाइने, पांच चोपाई है, क्या है, ये देखिया, संकट ते हनुमान छुडा मन करम वचन जो ध्यान लाइन, हनुमान चालिसा की ये चमतकरिक चोपाई, ये लाइन आप बोल देना, ये आपके जीवन में संकट को दूर करती है, आपके अंदर एक confidence पैदा करती है, मुस्किलों से लड़ने के लिए, आपके अंदर एक उड़जा पैदा करती है, ये ल दर और बहे दूर होता है, कल्योग में बूत और पिसाच का मतलब ये होता है कि दूस्ट व्यक्ति जो आप से जलने वाला व्यक्ति होता है, जो आपका अहित करने वाला व्यक्ति होता है ना, वह आपके कभी निकट नहीं आता है, अगर आप ये लाइन बोलते हो, आप ये ये चुपाई ये लाइन बोलते हो न तो आपके अंदर आपके जो भी रोग हैं उन रोगों से आपको मुक्ति मिलती है उन रोगों से लड़ने की आपके अंदर एक सक्ति पैदा होती है भगवान हनुमान आपके अंदर एक इम्मिनिटी पैदा करते हैं आपको कॉन्फिडे देते हैं आपको हिम्मत देते हैं अपने रोगों से लड़ने के लिए ये रोगों से लड़ने के लिए बहुत चमतकरिक चोपाई हैं बहुत चमतकरिक लाइन है हनुमान कि फौर्थ मनोरत जो कोई लावे सोई अमित जीवन फलबावे हनुमान चालिशा कि ये चोपाई ये लाइन आपकी मनोकामना पूरी करती है आपक yarn जीवन में आपकी हर मनो कामना पूरी करेंगे फिप्त हनुमान चालिसा की ये फिप्त लाइन ये चमतकारिक फिप्त चोपाई ये बोलने से आपके अंदर बल बुद्धी पैदा होती है आपके अंदर बुद्धी का विकास होता है भगवान हनुमान आपको बल परतान करते है यह चोपाई बहुत चमतकारिक चोपाई है इससे आपको बल बुद्धी दोनों मिलते हैं तो यह हनुमान चालिसा की यह पांच चमतकारिक लाइन पांच चोपाई आप बोल लेना आप जीवन में कई नहीं रुकोगे आप हमेशा आगे बढ़के जाओगे बले आप पूरी ह हनुमान चालिसा नहीं बोल पाओ कोई बात नहीं यह पांच चोपाई यह पांच लाइन आप रोज बोल जाना बगवान हनुमान की करपा हमेशा आप के उपर बरस्ती रहेगी